हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी अच्छा। अगर आप मुझसे बड़े देख रहे हो तो आप सभी को प्रणाम एवं छोटों को प्यार। आज आप सभी के लिए एक काढ़े की रेमेडी शेयर करूंगी जो वायरल फीवर और सर्दी खांसी से बचने में हमारी सहायक होगी। अगर हम इस काढ़े का डेली यूज करेंगे तो कोरोना जैसी भयानक बीमारी से भी बच सकते हैं। यह काढ़ा बनाना बहुत ही आसान है। इसमें उपयोग की जाने वाली सारी चीज़ें हमारी किचन में ही मौजूद है। चलिए बनाते हैं यह जादुई काढ़ा। काढ़ा बनाने के लिए हमें इन सब चीज़ों की ज़रूरत होगी। अदरक, हल्दी और इलायची और लौंग, दालचीनी, काली मिर्च और तुलसी पत्ता और ये गुड़ है, अजवाइन। 2 गिलास पानी ले लिया, 1 गिलास डाल दिया, 1 गिलास अभी डाल रहे हैं। इसको गर्म होने देंगे। हमने अदरक कूट के ले लिया है, डाल देंगे। हल्दी यहाँ पे डाल दे रहे हैं। लौंग इलायची डाल देंगे। ये दालचीनी, ये काली मिर्च और ये 8-10 तुलसी के पत्ते धो लिए हैं, धो के डाल रहे हैं। और यहाँ पे गुड़। आप गुड़ कम और ज़्यादा अपने पसंद से डाल सकते हैं। और अजवाइन। इसको हम ढक के खोलने देंगे। अब देख सकते हैं काढ़ा हमारा अच्छी तरह पक चुका है। अब गैस को हम ऑफ कर देंगे और इसे छान लेंगे। काढ़ा हमारा रेडी हो चुका है। आप इस काढ़े को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर अच्छा लगे तो कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। थैंक